स्वागत करते हैं। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं गाइस, आप अपने फ़ोन में अपनी नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। तो गाइस वीडियो में सिंपल स्टेप में आपको नहीं फॉलो करके आप अपने फ़ोन में अपनी नोटिफिकेशन रिंगटोन लगा सकते हैं। तो गाइस वीडियो की जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने के लिए गाइस सबसे पहले हमें अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड वाइब्रेशन, तो हमें उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन साउंड, तो उस पर क्लिक कर देना। तो भाई आपको जो भी अपनी नोटिफिकेशन की रिंगटोन लगानी है तो आप इस पर इस तरीके से इस पर क्लिक करेंगे। तो भाई इस तरीके से आप अपने फ़ोन में अपनी नोटिफिकेशन रिंगटोन लगा सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक